complex model or methods. Okay, there are fixed rules or principles and models that are mostly software companies are using these models and principles and rules to develop UI and UX, and for also for usability engineering. Okay, so abhi today we will discuss only two points here from unit 3. First, Snyder's main golden rules, and then Norman's 7 principle. Okay, first Snyder 8 golden rules, then Norman's 7 principles, and also we will discuss the Norman's model of interaction. Okay. So let's start with our topic. Okay, for guidelines in HCI, there are references from materials are from tutorialspoint.com. Okay, then NPTEL for HCI class handouts, M4L3 lecture. And again, there is one more not given here, so M4L2 lecture. Okay, then next one is Snyder Main's Golden Rules. Okay, and this is from facultywashington.edu, okay. Directly from Snyderman's golden Snyderman's you can say scientist, or you can say faculty. Okay, then there is a NN group. Norman's created their site for NN group for 10 usability heuristics. So we will not discuss about Norman's, we will only discuss about that rules, principles and model. Okay, so Snyder Main's 8 golden rules. Okay, this is this material is from tutorials point, so it is easy to understand. Then we will go for the details about this 7 or 8 general guidelines. Okay, so first, Ben Snyderman's, an American computer scientist, consolidated some implicit facts about designing and came up with the following 8 general guidelines. Sorry, one minute. Came up with the following 8 general guidelines. First, strive for consistency, means there is continuous action needed to perform some tasks. Okay, we will go in details after explaining this. Okay, so then second is cater to universal usability. So usability is for all users, different types of users in universal. So all users should get the details about that UI. Okay, and then offer informative feedback. It gives some feedback related useful information to take actions by users. Okay, or then next, it shows the next steps of actions or process to user. Then design dialogue to yield closure. There are some dialogue or messages to be used to show the user that this process or action is completed. Okay, then prevent errors. This is most useful. System should be error free, but sometimes it shows the error, then it should be user oriented or system oriented to prevent errors. Okay, there are there may be fixed steps or process to perform some task to remove or prevent errors. Then permit easy reversal of actions.
okay. Action should be easy and understandable. Okay, there are you can say like redo and undo. So if some actions performed, then you can go to back again. Then support internal locus of control. Users have some controls related to the software or hardware, or you can say some systems. So he will understand or easily follow the process or steps to perform some task. And again, the last one is the reduced short-term memory load. Actually, human have some memory complexities, or you can say problem. Some users have long-term memory, some users have short-term memory. So to cover this problem, there may a scientist or system development developers imagine that there is a short-term memory to remember some options or process or steps. So they they reduce the load to the memory. Okay, so this is most important point of SCI. Okay, we will discuss in next I think second unit or fourth unit about short-term memory. Okay, so these guidelines are beneficial for normal designers as well as interface designers. And using these 8 guidelines, it is possible to differentiate a good interface design from a bad one. Okay, this is useful, but only in some cases. And these are beneficial in experimental assessment of identifying better GUIs. So it is used for better development of better GUIs. So let's discuss the details of these 8 general guidelines. So we will get our resource. Okay, here. Okay, you can get this detail from this link. Okay, I have given in slide. So you can directly go to Google and then search about this. You can type here that Snyder means 8 golden rules, then it will show this link. Okay, so these rules were obtained from the text Designing the User Interface by Ben Schneiderman. Okay, he retained this text, and Schneiderman proposed this collection of principles that are derived heuristically from experience. Okay, he and applicable in So you are not audible. But we are अरे सर कहाँ चले गए? सर कहाँ गए? यार एक क्लास लेते हैं वो भी बंद. अबे पहले अपने छुट्टियां होती थी और अब नेट अगर सर के पास ना हो तो फिर छुट्टी हो जाती है. नेट खत्म सर के पास अगर आती बताओ टीचर के पास नेट में बच्चे को बोल सकते हैं. टेक्निकल इश्यूज भी हो सकता है कुछ. हाँ टेक्निकल इश्यूज तेरे को बड़ा पता है.
इलेक्ट्रिसिटी इशू इन कॉलेज सर बोल रहे, रिकॉर्ड हो रहा है बिना कि शांत हो रहे हैं। रुकते हैं थोड़ी टाइम, लाइट चली गई सर क्यों। सर यू आर म्यूट। हेलो, एम आई ऑडिबल? यस सर, नाउ यू आर ऑडिबल। यस सर। ओके ओके ओके, ठीक है। ड्यू टू इलेक्ट्रिसिटी आई डिसकनेक्टेड, सो नाउ आई एम यूजिंग माई मोबाइल नेट। सो लेट्स गो टू अवर टॉपिक, Schneider Mann's 8 golden rules of interface design. Okay, so already I have told that the text designing the user interface by Mann Schneider Mann, it's given the 8 rules, golden rules, and the this collection of principles derived heuristically from experience. Hello, koi issue hai? प्रेजेंट नहीं हो रही क्या यार? सॉरी सॉरी सॉरी, ये यहाँ पे इंटर। ओके, वैसे आप अपने खुद पे अगर लैपटॉप पे है तो आप डायरेक्ट भी गूगल पे सर्च कर सकते हैं। मैं वही मटेरियल प्रेजेंट कर रहा हूँ जो आपको इजीली मिल जाएगा अवेलेबल, या तो जो बुक है वो तो है ही अवेलेबल आपको, और जो इजी है, और ये डायरेक्ट Schneider Mann जो है वो फैकल्टी जो है उन्हीं के उससे है, ठीक है ना, साइड से डायरेक्ट। ओके, अब क्लियर है सबको? यस सर, विजिबल है सबको उसके? ओके, ठीक है। सो Schneider Mann डिराइव ह्यूरिस्टिकली फ्रॉम एक्सपीरियंस एंड एप्लीकेबल इन मोस्ट इंटरेक्टिव सिस्टम आफ्टर बीइंग प्रॉपरली रिफाइंड एंड एक्सटेंडेड एंड इंटरप्रेटेड। सो मेन इज द यूजेबिलिटी। ओके, यूजर्स, व्हाट यूजर वांट्स, हाउ द testings are done for user usability, using usability testing, then acceptance testing. So these rules will help to improve user interface. So as per first the golden eight rules, first rule is strive for consistency. So as I already told that there is a consistent sequence of actions should be required in similar situations or a process or task. Identical terminology should be used in prompts, menus, and help screens. And consistent commands should be employed throughout. So just like जैसे हम कुछ भी software use कर रहे हैं, okay? तो वहाँ पे आपके पास एक follow path होगा, या एक जैसे आप simply जैसे आपका C++ language में program बनाते हैं, okay? Then आप क्या करते हो, पहले program आपने write किया है, then next step क्या होता है, आपको उसको compile करना होता है, then next step आपको उसको run करना है। लेकिन इन बिटवीन अगर आपका एरर्स आता है आफ्टर कंपाइलेशन, तो आप फिर अगेन क्या जाते हो, बैक जाके आपके प्रोग्राम को करेक्ट करते हो, देन अगेन आप फिर कंपाइल करते हो, तो एक स्टेप्स हो गया। तो कंसिस्टेंस एक सीक्वेंस हो गई, एक्शन ऑफ सीक्वेंस, ठीक है, सीक्वेंस ऑफ एक्शंस हो गई। सो वहाँ पे कहीं पे भी यूजर को ये नहीं लग रहा कि भाई हम कुछ अलग न्यू हो रहा है, मतलब एक सीक्वेंस तो प्रॉपर होनी ही चाहिए। ओके, देन सेकेंड है इनेबल फ्रिक्वेंट यूजर्स टू यूज शॉर्टकट्स। ओके, so as the frequency of use increases, again, so do the users desire to reduce the number of interaction and it to increase the pace of interactions? ठीक है, तो mostly जब और एक example है, जैसे यहाँ पे enable frequent user to use shortcuts means जैसे windows में है, best example windows में, कि आपको अगर कोई application open करनी है तो उसके shortcuts आप क्या करते हो, उस पर desktop पे create कर देते हो, तो वो एक फ्रिक्वेंटली कोई भी अगर एप्लीकेशन यूज हो रही है या सिस्टम या जो आपका कहते हैं टास्क यूज हो रहा है, तो आप उसका शॉर्टकट यूज कर सकते हो डायरेक्टली यूजिंग दैट शॉर्टकट। ठीक है, सो जस्ट लाइक एब्रिवेशन है, फंक्शन कीज है, हिडन कमांड्स एंड मैक्रो फैसिलिटीज आर वेरी हेल्पफुल टू एन एक्सपर्ट यूजर। अगर एक्सपर्ट यूजर है तो उसके लिए ये जो फंक्शन कीज है, जो डायरेक्ट वो कीबोर्ड से भी क्या कर सकता है, शॉर्टकट यूज करके वो कर सकता है, हिडन कमांड्स को यूज कर सकता है, एंड देन मैक्रो फैसिलिटीज फॉर एक्सपर्ट यूजर ओनली। बाकी जो नॉर्मल यूजर है उनके लिए क्या होना
करेंगे आपका शॉर्टकट्स ऑन केस इन केस ऑफ विंडोज. ओके, आपको उबंटू या लिनक्स में भी है अवेलेबल शॉर्टकट्स, ठीक है, और यू कैन गो टू डायरेक्टली यूजिंग शॉर्ट कीज. ओके, देन थर्ड है आपका ऑफर इंफॉर्मेटिव फीडबैक. ओके, सो एज आई टोल्ड दैट इट गिव्स सिस्टम गिव्स सम फीडबैक. ओके, फॉर एवरी ऑपरेटर एक्शन देयर शुड बी सम सिस्टम फीडबैक, एंड फॉर फ्रिक्वेंट एंड माइनर एक्शंस, ठीक है, द रिस्पॉन्स कैन बी मॉडेस्ट, और वाइल फॉर इनफ्रिक्वेंट एंड मेजर एक्शन द रिस्पॉन्स वुड बी मोर सब्सटेंशियल. तो डिपेंड करता है कि आपका एक्शन क्या फ्रिक्वेंट और माइनर है, देन मॉडेस्ट होगा, और इफ द इनफ्रिक्वेंट और मेजर एक्शन हैं देन इट इज मोर सब्सटेंशियल रिस्पॉन्स, क्विक रिस्पॉन्स. लास्ट टाइम वी हैव डिस्कस ऑलरेडी द रिस्पॉन्स टाइम, ठीक है, तो आपने क्या किया है फीडबैक, जो आपने कुछ भी एक्शन किया तो उसका फीडबैक में क्या होना चाहिए, या तो एक्शन परफॉर्म होना चाहिए, अगर कुछ एरर आएगी तो वो शो होनी चाहिए, ठीक है, तो डिपेंड करेगा कि आपकी एक्शंस कैसी है, ठीक है. देन फोर्थ है आपका डिजाइन डायलॉग टू यील्ड क्लोजर. तो आपका जो भी प्रोसेस एक्शन हो गया है तो उसके बाद कुछ भी मैसेज होना चाहिए, देयर शुड बी ए मैसेज दैट डिस्प्ले दैट द एक्शन शुड बी एक्शन इज कंप्लीटेड और एंड ऑफ एन एक्शन और प्रोसेस. सो यहाँ पे सीक्वेंस ऑफ एक्शन शुड बी ऑर्गेनाइज इनटू ग्रुप्स विथ अ बिगनिंग मिडल एंड एंड. तो बिगनिंग के लिए भी हो सकता है, मिडल के लिए भी हो सकता है, एंड भी हो सकता है. द इंफॉर्मेटिव फीडबैक एट द कंप्लीशन ऑफ ए ग्रुप ऑफ एक्शन गिव द ऑपरेटर द सेटिस्फेक्शन ऑफ एक्लिसमेंट एकम्प्लिसमेंट. ओके, तो जो इंफॉर्मेटिव फीडबैक होगा जहाँ पे कि आपको हेल्प रहेगी या कुछ इंफॉर्मेशन रहेगी यूजफुल, तो मोस्टली जैसे गूगल फॉर्म भरते हैं या कोई भी रजिस्ट्रेशन होता है तो वहाँ पे आपको एक रिप्लाई फीडबैक होता है इंफॉर्मेटिव, ठीक है, या तो आपका पूरा गूगल फॉर्म रिपीटेडली आप अगर उसमें कॉपी करते हैं आपको तो वो मिल जाता है, या फिर आप उसको एक थैंक यू करके मैसेज भी आता है कि यू हैव कंप्लीटेड योर फॉर्म और रजिस्ट्रेशन, तो ये एक सेटिस्फेक्शन होता है फॉर एकम्प्लिशमेंट. अगर कहीं कुछ जो नेसेसरी थिंग है वो अगर मिस हो गई है तो वो भी रिप्लाई में शो भी करता है कि भी आप कुछ मिस कर गए, ठीक है, तो वो भी आपका मिडल में आ गया एक तरह से. एंड ए सेंस ऑफ रिलीफ द सिग्नल टू ड्रॉप कंटीजेंसीज प्लान्स, ठीक है, एंड ऑप्शन फ्रॉम देयर माइंड्स. तो एक क्या रहेगा, इजीनेस हो जाएगा कि भाई हमने कुछ वर्क कंप्लीट कर लिया है, ठीक है, और अगर कहीं पे कुछ रह गया है तो वो अगेन रिमाइंड करेगा कि भाई देयर शुड बी ए लैप्स, और कुछ भी आपने लीव कर दिया या जो भी अननेसेसरी अगर कुछ टाइप कर दिया, जैसे गूगल फॉर्म में ही था लास्ट टाइम, जैसे किसी भी स्टूडेंट ने कहा भाई यहाँ पे नंबर वो जो क्या कहते हैं कैरेक्टर नहीं हो पा रहे टाइप और नंबर ही हो पा रहे ओनली, तो वहाँ पे हमने फिर वो एक इश्यू था तो वो हमने रिजोल्व किया कि हमने वो चेंज कर दिया, ठीक है, वो टैक्स कर दिया, तो अब रोल नंबर भी आप क्या है टैक्स में कर सकते हो उसको टाइप, ठीक है. एंड एन इंडिकेशन दैट द वे इज क्लियर टू प्रिपेयर फॉर द नेक्स्ट ग्रुप ऑफ एक्शन, और इससे क्लियर हो जाएगा कि आप नेक्स्ट जो भी एक्शन परफॉर्म करना चाहते हो तो वो प्रॉपरली आपका, बिकॉज कि लास्ट जो एक्शन है वो कंप्लीट हो गया तो एक माइंड में रिलीफ हो जाएगा भी लास्ट एक्शन कंप्लीट हो गया देन नेक्स्ट जो भी एक्शन है उसके लिए प्रिपेयर होना है, ठीक है. और इस जस्ट लाइक ऑनलाइन एग्जाम में भी इस तरह से है कि आपने एक क्वेश्चन कर लिया, ठीक है, वो कंप्लीट हो गया, देन आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे जा रहे हैं, तो वो एक रिलीफ कर रहा है, ठीक है. देन ऑफर सिंपल एरर हैंडलिंग. तो एज मच एज पॉसिबल डिजाइन द सिस्टम सो द यूजर कैन नॉट मेक ए सीरियस एरर. तो ऑलरेडी वी हैव डिस्कस अबाउट एरर, एरर हैंडलिंग होनी चाहिए, तो सीरियस एरर नहीं होनी चाहिए कि जहाँ पे आपका स्टॉप ही हो जाए, कंप्लीट प्रोसेस क्या है स्टॉप हो जाए. इफ एन एरर इज मेड द सिस्टम शुड बी एबल टू डिटेक्ट द एरर एंड ऑफर सिंपल एंड कंप्रेसिबल मैकेनिज्म फॉर हैंडलिंग द एरर. क्योंकि आपको क्लियर है ही सभी, जहाँ पे भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में अगर आप प्रोग्राम बना रहे हो तो देयर शुड द सिस्टम रिप्लाइज अबाउट एरर्स, ठीक है, वार्निंग भी दे सकता है वो, ठीक है. देन अगर आप कुछ एक्शन परफॉर्म कर रहे हैं कोई भी, जैसे गूगल फॉर्म में किया तो आपको रिप्लाई हो सकता है कुछ मिस हो गया तो. ओके, देन अगर आप कुछ भी जैसे क्या कहते हैं टास्क कर रहे हैं या सिमुलेशन कर रहे हैं तो वहाँ पे भी अगर आपने कुछ एरर क्रिएट हो रही है ड्यू टू आपकी प्रोग्रामिंग ड्यू टू डाटा कुछ भी हो सकता है तो वहाँ पे ये हो सकता है. तो बट वो एरर रिमूव होनी चाहिए, ठीक है, अगर वो रिमूव नहीं हो रही तो मीन सिस्टम्स प्रॉपरली डिजाइन नहीं है. देन सिक्स्थ है परमिट इजी रिवर्सल ऑफ एक्शंस. दिस फीचर्स रिलीव्स एनजाइटी सिंस द यूजर नोज दैट एरर्स कैन बी अनडन, ठीक है,
जैसा कि एक्शन एक बार परफॉर्म हो गया तो अंडू मोस्टली अंडू नहीं होता है, ठीक है, जो इम्पोर्टेंट टास्क होती है, लेकिन जहाँ पे आपने अंडू करना है वहाँ तो कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि हमने अर्लियर देखा कि आपका फीडबैक के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे जा सकते हो, ठीक है, कंसिस्टेंस में रिपीट हो सकता है वापस. देन इट दस इंक्रीजेज एक्सप्लोरेशन ऑफ अनफेमिलियर ऑप्शंस, ठीक है, अनफेमिलियर ऑप्शंस भी अवेलेबल हो सकते हैं. सो इजी रिवर्सल होना चाहिए, मोस्टली क्या होना चाहिए, इजी होना चाहिए. तो समटाइम्स देयर शुड देयर इज नो ऑप्शन ऑफ अनडू, ठीक है, बट समटाइम्स इट इज यूजफुल दैट सम सिस्टम विल प्रोवाइड द अनडू ऑप्शंस, ठीक है. द यूनिट स्टॉप रिवर्सिबिलिटी मे बी ए सिंगल एक्शन, सिंगल भी हो सकता है, मल्टीपल भी हो सकता है. मोस्टली वर्ड जो है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है या अदर जो भी टेक्स्ट एडिटर है तो वहाँ मल्टीपल रिवर्सल्स हो सकता है. आप बैक टू बैक लास्ट जो सेव किया था ना वहाँ तक जा सकते हो, देन आप उसमें अगेन आगे भी जा सकते हो, जब तक कि अगर आपने एक बार सेव कर दिया, इफ़ यू हैव सेव सम डाटा देन वो वहाँ पर रिवर्सल नहीं होगा, ठीक है, देयर इज अ कंडीशन. अगर ऑलरेडी यू हैव सेव्ड देन इट इज नॉट पॉसिबल टू रिवर्स, ठीक है. और एक और सिंपल एग्जाम्पल है बैक जाने का अंडू के लिए है, वो आपका वेबसाइट पे अगर कुछ सर्च कर रहे हो, उस वेब पेज जा रहे हो, इंटरनली उसमें जा रहे हो, सब पेजेस में जा रहे हो, देन यू कैन बैक टू अगेन द मेन पेज, ठीक है. तो वो भी एक एग्जाम्पल है रिवर्सल का, ठीक है. तो डाटा एंट्री के लिए हो सकता है पॉसिबल है, कंप्लीट ग्रुप ऑफ एक्शन भी हो सकता है जो कि कंटिन्यूस हो सकता है बैक और फोर्थ दोनों के लिए. देन सेवंथ है आपका सपोर्ट इंटरनल लोकस ऑफ कंट्रोल, ठीक है. तो एक्सपीरियंस ऑपरेटर स्ट्रांगली डिजायर द सेंस दैट दे आर इन चार्ज ऑफ द सिस्टम. तो यूजर एज ए फील क्या होना चाहिए उसको, इंचार्ज ऑफ द सिस्टम, जब वो उस सिस्टम पे बैठा है या उस सॉफ्टवेयर को यूज कर रहा है, सो दैट द सिस्टम रिस्पॉन्ड टू देयर एक्शंस. उसको फील होना चाहिए कि भाई मैं सिस्टम पे हूँ और वो रिस्पॉन्स होगा. इफ वो प्रॉपरली इफ सिस्टम विल नॉट गिव प्रॉपर फीडबैक, ओके, और इट विल नॉट टेक प्रॉपर इनपुट और उसको प्रॉपर आउटपुट भी रिसीव नहीं हो रहा है, देन यूजर क्या फील करेगा कि सिस्टम कंट्रोल नहीं है और वो उस सिस्टम को यूज करना छोड़ देगा, ठीक है. और ऐसा होगा तो वो सॉफ्टवेयर जिस कंपनी जिसने बनाया है वो सॉफ्टवेयर वो क्या हो जाएगा, उसका वो सॉफ्टवेयर फेल हो जाएगा. तो ऐसा होना चाहिए कि सिस्टम की जिससे वो कंट्रोल कर सके यूजर उसको. देन डिजाइन द सिस्टम टू मेक यूजर्स द इनिशिएटर ऑफ द एक्शंस रेदर देन द रिस्पॉन्डर्स, ठीक है. यूजर्स को फील होना चाहिए कि इनिशिएटर ऑफ एक्शंस है रेदर देन द रिस्पॉन्डर्स ओनली, ठीक है. ये सेवंथ हो गया. देन एट्थ वाला है रिड्यूस शॉर्ट टर्म मेमोरी लोड, ओके. द लिमिटेशन ऑफ ह्यूमन इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग इन शॉर्ट टर्म मेमोरी रिक्वायर्स दैट डिस्प्ले बी कैप्ट सिंपल, ठीक है. तो सिंपल है, लिमिटेशंस हैं माइंड की, ह्यूमन माइंड की क्या है, लिमिटेशंस है. किसी की लॉन्ग टर्म मेमोरी भी हो सकता है, किसी की शॉर्ट टर्म मेमोरी है, डिपेंड करता है उसको सिस्टम, उसने सिस्टम को किस तरह से एक्सपर्टाइज किया है, ठीक है. मोर प्रैक्टिस, ठीक है, ज़्यादा प्रैक्टिस हो सकती है अगर वो उसको प्रैक्टिस करता है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को कर रहा है या सिस्टम से इंटरेक्ट कर रहा है तो वो उसको रिमेम्बर करने लगेगा. बट अगर उसको ओकेशनली कर रहा है, कभी कभी उसको यूज़ कर रहा है, देन इट इज़ नॉट पॉसिबल टू रिमेम्बर ऑल द ऑप्शंस एंड इनपुट और आउटपुट समथिंग, ठीक है. जो भी आप उस सिस्टम में है वो उसको रिमेम्बर नहीं रहेगा. अगेन उसको या तो उसका मैनुअल देखना है या उसकी हेल्प देखनी है, ठीक है. सो इन शॉर्ट टर्म मेमोरी रिक्वायर दैट डिस्प्ले द कैप सिंपल, मल्टीपल पेज डिस्प्लेज बी कंसोलिडेटेड, विंडो मोशन फ्रिक्वेंसी बी रिड्यूस, ओके. अब मतलब एक ऑप्शन आ गया, दूसरा तो फ्रिक्वेंट नहीं होना चाहिए, ठीक है. फ्रिक्वेंसी क्या होनी चाहिए, रिड्यूस होनी चाहिए. सडनली जब भी आपको इंपॉर्टेंट कुछ स्टार्ट करना है तभी वो विंडोज डिस्प्ले होना चाहिए. एंड सफिशियंट ट्रेनिंग टाइम टू बी अलॉटेड फॉर कोड्स निमोनिक्स एंड सीक्वेंस ऑफ एक्शंस. तो मैंने कहा कि एक्सपर्टीज के लिए आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करना है. तो सफिशियंट ट्रेनिंग टाइम इट इज वेरी यूजफुल टू रिड्यूस शॉर्ट टर्म मेमोरी लोड. क्लियर है सबको, ओके. अभी जो हमने स्नाइडर्स 8 रूल्स गोल्डन रूल्स किए हैं तो इसमें अगर किसी को इश्यू हो, कुछ क्लियर नहीं हो तो बोल सकता है, ठीक है. ये बाकी ये तो प्रैक्टिस ही आएगा, जो हम पढ़ रहे हैं SCI तो उसमें यही है, यू नीड टू प्रैक्टिस दिस सिस्टम्स और आपको स्टडी करना पड़ेगा ये जो भी SCI के जो टॉपिक है तभी आपको क्लियर हो पाएंगे, ठीक है. ये आपको रिमेम्बर भी करने है, तो आप कैसे इसको रिमेम्बर करोगे. अभी आपके पास शॉर्ट टर्म मेमोरी, मैंने 8 गोल्डन रूल्स बोला है आपको. तो इफ़ यू वॉन्ट टू रिमेम्बर दिस 8 रूल्स,
तो आपको कैसे करना है? यहाँ पे हमको करना है एक कि जैसे कंसिस्टेंसी है तो आपको सीक्वेंस, कंसिस्टेंट सीक्वेंस, तो आपको सी, ठीक है, आप सी से स्टार्ट कर सकते हो कि फर्स्ट क्या है सी, ठीक है, देन सेकंड क्या है आपका शॉर्टकट्स, तो आप उस अपने हिसाब से इन रूल्स को रिमेम्बर कर सकते हो, ठीक है, देन आपका सेकंड क्या है शॉर्टकट्स हो गया, अगेन थर्ड में क्या हो गया फीडबैक हो गया, ठीक है, अगेन क्लोजर के लिए है फोर्थ वाला, ठीक है, देन फिफ्थ वाला एरर हैंडलिंग के लिए है, ठीक है, देन रिवर्सल ऑफ सेक्शन, रिवर्सल ऑफ एक्शंस है जिसमें रीडू अनडू है, ठीक है, देन मोस्ट क्या है इंपॉर्टेंट वो है इंटरनल लोकस ऑफ कंट्रोल, ठीक है, तो आपको रिमेम्बर हो जाएगा एक तरह से, और ये लास्ट वाला तो है ही शॉर्ट टर्म मेमोरी लोड, रिड्यूस शॉर्ट टर्म मेमोरी लोड, तो इस तरह से आप इसको भी रिमेम्बर कर सकते हो, बट आपको एक बार पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, तो ये भी एक तरह से जैसे यही मैं सिस्टम इंटरेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है, ये पीडीएफ फाइल है, अब मुझे इसको रिपीटेडली करना है तो एट रूल्स को रिमेम्बर करना है, तो यही है कि जो भी मेजर पॉइंट्स हैं उनको रिमेम्बर करना है, याद करना है कि यही है, तो स्टेप वाइज यही चलेगा, ठीक है, फर्स्ट क्या है, सेकंड क्या है, थर्ड क्या है, फोर्थ क्या है, फिफ्थ, सिक्स, सेवन और एट क्या है, अगर मैं इसको उल्टा चलूंगा, ठीक है, या फिर बीच में से चलूंगा तो मैं भूल जाऊंगा, ठीक है, सेम सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर जो भी इंटरेक्शन होता है यूजर का तो उसमें भी यही होता है, अगर जैसे ट्रेन टिकट है, ठीक है, ट्रेन टिकट बुक करना है तो आपको उसमें जो फिक्स स्टेप है वही फॉलो करना है, आप बीच में से किसी और स्टेप में नहीं जा सकते, तो वो यूजर कंट्रोल नहीं है, ठीक है, वो सिस्टम क्या है यूजर कंट्रोल नहीं है, बिकॉज कि आपको वो जो सिस्टम प्रोवाइड करा रहा है वही पाथ फॉलो करना पड़ रहा है, लेकिन जो आपका पीसी है, जो आपका मोबाइल है, वो आपके कंट्रोल में, आप उसमें से कहीं से भी दूसरी एप्लीकेशन ओपन कर सकते हो, आप उस पर वर्क कर सकते हो, टास्क को परफॉर्म कर सकते हो, तो उस केस में ये जो है रूल्स, गोल्डन रूल्स, वो अप्लाई होते हैं उन सिस्टम्स में जहाँ के भी, जहाँ पे यूजर इंटरेक्शन ईजिली होता है, ओके, तो ये आपको इस तरह से याद रहेगा। देन आपका नेक्स्ट जो टॉपिक है, नेक्स्ट टॉपिक है आपका नॉर्मन सेवन प्रिंसिपल्स, ठीक है, तो एक हम यहाँ पे सिंपली एक ब्रीफली रिव्यू करके फिर हमारा जो इसमें डिटेल पार्ट है उसमें जाएंगे, और उससे पहले हम उसमें मॉडल भी स्टडी करेंगे, देन हम सेवन जो प्रिंसिपल्स है वो डिस्कस करेंगे, ओके, सो नॉर्मन सेवन प्रिंसिपल्स हैं, टू एसेस द इंटरेक्शन बिटवीन ह्यूमन एंड कंप्यूटर्स, डोनाल्ड नॉर्मन इन 1988 प्रपोज सेवन प्रिंसिपल्स, ठीक है, 1988 में है, जबकि जीयूआई और यूजर इंटरफेस के रिगार्डिंग जो भी रिसर्च हो रही थी, ठीक है, तो 70 to 90 तक ये रिसर्च हुई है जिसमें यूजर इंटरफेस किस तरह से होना चाहिए, बाकी अर्लियर सिस्टम विदाउट यूजर इंटरफेस थे, ठीक है, तो ही प्रपोज द सेवन स्टेजेस दैट कैन बी यूज टू ट्रांसफॉर्म डिफिकल्ट टास्क, ठीक है, तो इन्होंने डिफिकल्ट ट्रांसफॉर जो टास्क है उनको क्या किया है सेवन स्टेजेस में प्रपोज किया है कि किस तरह से उसको परफॉर्म करना है, ठीक है, किस तरह से उसको सिंप्लीफाई करना है, तो जो सेवन प्रिंसिपल्स हैं उसमें फर्स्ट है आपका यूज बोथ नॉलेज इन वर्ल्ड एंड नॉलेज इन द हेड, जो यूजर है, जो ह्यूमन है, जो मोस्टली इंटरेक्ट वही करेगा, अर्लियर कोई रॉबर्ट नहीं था, ठीक है, अब रॉबर्ट्स भी कर रहे हैं, ठीक है, तो रॉबर्ट्स को एक्सप्लेन करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, प्रोग्राम कर रहे हैं, इनपुट दे रहे हैं डाटा, देन रॉबर्ट्स उस एक्शन को परफॉर्म करके आउटपुट दे रहा है, लेकिन अर्लियर जो सिस्टम्स थे, जैसे अर्लियर जो भी टेलीविजन हो गया या कोई भी और सिस्टम हो गया या फिर कैलकुलेटर, बेस्ट एग्जांपल इज क्या है कैलकुलेटर, ठीक है, तो उसमें इंटरेक्शन कैसे हो रहा है, ठीक है, तो अब यूज बोथ नॉलेज इन वर्ल्ड एंड नॉलेज इन द हेड, तो आपका जो कैलकुलेटर अर्लियर जो था वो जो भी क्या कहते हैं हिंदी या उसमें तो था नहीं, ठीक है, आपका जो भी इंग्लिश में जो न्यूमेरिक सिंबल्स हैं, नंबर्स हैं, उनके थ्रू था, तो यूज बोथ नॉलेज इन वर्ल्ड, यानी वर्ल्ड का भी नॉलेज हो गया, देन आपके पास जो कैलकुलेशन का नॉलेज, आपका जो मैथमेटिकल जो नॉलेज है वो भी यहाँ पे काम आ रहा है, ठीक है, नॉलेज इन द हेड, तो ये यूजर डिपेंडेंट पॉइंट है कि यूज बोथ नॉलेज इन वर्ल्ड एंड नॉलेज इन द हेड, ठीक है, तो अब अगर आप कोई सिस्टम इंटरेक्ट करते हो, ठीक है, तो उसमें किस तरह से वर्ल्ड जो नॉलेज है वो कंबाइन होगा और आपके हेड का जो नॉलेज, यानी आप किस तरह से इंटरप्रिट कर रहे हो उस टास्क को या एक्शन को, ठीक है, देन सेकेंड है सिंप्लीफाई टास्क स्ट्रक्चर, मेन जो टास्क या एक्शन है उसको सिंप्लीफाई करना है, उसके स्ट्रक्चर को क्या करना है सिंप्लीफाई करना है कि जिससे कि जो यूजर है वो इंटरेक्ट कर पाए इजीली। देन नेक्स्ट वन इज मेक थिंग्स विजिबल, अर्लियर जो सिस्टम थे वो यूनिक्स बेस्ड थे अर्लियर, ठीक है, और उससे
नहीं ये भी था कि उसमें आपका जो ओनली क्या इनपुट था देन आउटपुट था, तो वो न्यूमेरिकली जो भी प्रोग्राम होते थे मोस्टली तो न्यूमेरिकल इनपुट होता था और न्यूमेरिकल आउटपुट होता था। देन जब से विंडोज GUI इम्प्लीमेंट हुआ तो वहाँ पे विजिबल हुआ, ठीक है, देन ग्राफिक्स भी डेवलप हुआ, तो ग्राफिक्स के थ्रू यू कैन इजीली विजुलाइज सम स्ट्रक्चर, ठीक है। अब स्ट्रक्चर के बनने के बाद फिर आपका पूरा आ गया कैड कैम आ गया, ठीक है, बिल्डिंग स्ट्रक्चर के लिए हो गया, अदर कोई भी कंपनी का जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है उसका विजिबल हो गया, उसके सिस्टम डिजाइन होने लगे, रोबोट्स डिजाइन होने लगे, तो मेक्स थिंग्स विजिबल, विजिबल होना चाहिए आपका इनपुट प्लस आउटपुट बोथ, ठीक है। प्रोग्रामिंग या लॉजिक वो बैकएंड में हो सकता है, बैकएंड में रन करेगा, यूजर्स को इंटरेक्ट करने की जरूरत नहीं है प्रोग्रामिंग और लॉजिक से, उसको कहती है इनपुट एंड आउटपुट, एंड गेट द मैपिंग राइट, ठीक है। एक मैपिंग होना चाहिए कि जो यूजर थिंक कर रहा है, ठीक है, वो कंसेप्चुअली उसको वहाँ पे क्या कर रहा है इंप्लीमेंट करेगा, ठीक है। तो एक मैपिंग होनी चाहिए, यूजर मेंटल मॉडल, कंसेप्चुअल मॉडल होना चाहिए और डिजाइन मॉडल, यानी जो यूजर यू कैन से दैट यूजर रिक्वायरमेंट शुड बी फुलफिल्ड, ओके, यूजिंग दिस मैपिंग, कि आपका जो कंसेप्ट है मेंटल मॉडल है, ठीक है, उसी को डिजाइन मॉडल में कन्वर्ट करना है, ओके। देन नेक्स्ट है कन्वर्ट कंस्ट्रेंट इनटू एडवांटेजेस, जो भी कंस्ट्रेंट है कॉम्प्लेक्सिटीज है उनको कन्वर्ट करना है एडवांटेजेस, ठीक है। जैसे अभी मोदी जी ने भी कहा कि भाई आपको क्या करना है, बेनिफिट लेना है, मीन्स आपको आत्मनिर्भर भी बनना है, ठीक है। तो उसी तरह आपको क्या करना है एडवांटेजेस, जो भी आपका कॉम्प्लेक्स है या प्रॉब्लम है उसको कंस्ट्रेंट को रिड्यूस करके यू हैव टू टेक एडवांटेजेस। तो फिजिकल कंस्ट्रेंट हो सकता है, कल्चरल कंस्ट्रेंट हो सकता है, टेक्नोलॉजिकल कंस्ट्रेंट हो सकता है। फिजिकल में आपका क्या हो सकता है, फिजिकली आपका जैसे मोबाइल हो गया, ठीक है, तो मोबाइल में आपके कंस्ट्रेंट हो सकते हैं, टच स्क्रीन है, कुछ भी है, इनपुट में केस में कुछ भी दिक्कत हो सकती है, ठीक है, या उसको आपको आप उसको किस तरह से हैंडल करते हो, ठीक है। अगर मान लो आपका सिंपली आपका क्या कहते हैं कीबोर्ड अगर शो नहीं कर रहा है, तो यू कैन इंस्टॉल एन अनदर ऐप टू यूज दैट मोबाइल डिवाइस, ठीक है। अगेन आपका वर्चुअल कीबोर्ड भी अवेलेबल है, तो फिजिकल कंस्ट्रेंट की जरूरत नहीं, अगर आपके पास कीबोर्ड नहीं है तो यू कैन यूज वर्चुअल कीबोर्ड, ठीक है। देन कल्चरल कंस्ट्रेंट हो सकता है कि जो भी आपके सोशल मीडिया रिलेटेड है, ठीक है, तो वहाँ पे कल्चरल कंस्ट्रेंट पॉसिबल हो सकता है, ओके, कुछ हिडन करना है, कुछ हिडन नहीं करना है। देन टेक्नोलॉजिकल कंस्ट्रेंट्स में मोस्टली वो चीज़ें जो कि हार्डवेयर रिलेटेड भी हो सकती है और सॉफ्टवेयर की आपको सपोर्ट नहीं मिल रहा है, जैसे आपने कुछ सिस्टम या डिवाइस लिया है या परचेज किया, देन आप उसको यूज कर रहे हो, ठीक है, लेकिन वो इम्प्रूव नहीं हो रहा है। और एक और एग्जाम्पल है मेमोरी, ठीक है, तो कुछ अर्लियर जो डिवाइसेज होती थी उसमें मेमोरी कंस्ट्रेंट्स होता था, अब जो डिवाइसेज आती है उसमें क्या एक्सटेंडेबल मेमोरी होती है अवेलेबल, ठीक है, तो यहाँ पे कंस्ट्रेंट को इन्होंने रिमूव किया है, ठीक है। देन डिजाइन फॉर एरर, तो एरर इम्पोर्टेंट है, जितने भी GUI या जो भी यूजर इंटरफेस होगा तो वहाँ पे एरर को कंसिडर करेंगे, ठीक है, और इन केस ऑफ AI और रोबोटिक्स जो भी इन फ्यूचर है तो वहाँ पे भी एरर कंसिडर होगी होगी, ठीक है। ड्यू टू एरर सिस्टम कैन बी डाउन, ठीक है, स्टॉप हो सकता है, डाउन, एंड जो आउटपुट है, ठीक है, जो आउटपुट है वो क्या हो सकता है, रॉन्ग भी हो सकता है, ठीक है। देन लास्ट वन इज व्हेन ऑल एल्स फेल्स, इफ सिस्टम और जो भी आपका ऑब्जेक्टिव है वो फेल्स हो जाए, ठीक है, देन स्टैंडर्डाइज होना चाहिए, यानी कि अगर आपने जैसे आप कुछ फाइल ही बना रहे हो, ठीक है, प्रोग्रामिंग आपकी फाइल बना रहे हो, आपने पूरा काम कर लिया, पूरी फाइल बना ली आपने लैब की, ठीक है, आपने पूरा प्रोग्राम लिख लिया, इफ यू हैव नॉट टेकन बैकअप, ठीक है, बैकअप नहीं लिया है तो देन देयर इज प्रॉब्लम, और इफ यू हैव टेकन बैकअप तो उस केस में भी आपने बैकअप प्रॉपर अगर वापस उसको क्या स्टोर किया है उसकी या तो कॉपी बनाई है देन इट्स ओके, लेकिन अगर ये चीज नहीं है तब भी आपका एक बैकअप होना चाहिए कि आपके पास हैंड रिटेन या कुछ भी जो लॉजिक था वो होना चाहिए, तो उस तरह से आप स्टैंडर्डाइज उसको कर सकते हो, ठीक है, कि आपका अगर सब कुछ फेल हो जाता है तब यूजर को ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई मेरा डाटा क्या है या मेरा जो इनपुट दिया था या जो मेरा सिस्टम है वो पूरा क्रैश हो गया, ठीक है, कुछ ना कुछ उसको आउट। और सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है कि अभी ये जो स्टैंडर्डाइज था जो अर्लियर, ठीक है, उसको इन्होंने इम्प्रूव करके क्या कर दिया, क्लाउड,
क्लाउड बेस्ड सिस्टम हो गया, अब उसकी मल्टीपल कॉपीज जनरेट होती है, जो भी आपका वर्क करते हो क्लाउड पे उसकी मल्टीपल क्या है कॉपीज जनरेट होती है। तो अगर आपका एक सिस्टम फेल हो गया ड्यू टू एनी रीजन, उसमें कैलेमिटीज आ गई, ठीक है, आपका क्या कहते हैं दूसरा जो क्या कहते हैं साइक्लोन आ गया, ठीक है, तो ड्यू टू क्या है वो फेल हो सकता है, बट एक पर्टिकुलर एरिया या उस सिस्टम उस लेवल पे, ठीक है, तो यूजर को स्टॉप या जो भी एक्शन है वो क्या है स्टॉप नहीं होना चाहिए, या जो डाटा है वो डिलीट नहीं होना चाहिए, कुछ ना कुछ मिलना चाहिए। और एक और बेस्ट एग्जांपल जैसे जस्ट लाइक कि अभी इलेक्ट्रिसिटी इश्यू था, ठीक है, तो मेरा सिस्टम क्या है यहाँ पे डिसकनेक्ट हो गया, बट आपका कनेक्टेड था, तो आप सभी ऑलरेडी क्या है इस गूगल मीट पे अवेलेबल थे, देन अब मैंने ये नहीं किया भाई लाइट कट हो गई तो क्लास आपकी बंद हो जाएगी, ठीक है। अब हमारे पास दूसरा जो रिसोर्स है तो जैसे मोबाइल नेट है, तो उसका यूज करके हमने फिर से क्लास में क्या एंटर हो गया और हमारी क्लास फिर क्या हो रही है रन हो रही है एज यूजुअल, ठीक है। तो थोड़ा सा डिस्टर्बेंस था, फेल हुआ सिस्टम, फेल में भी सिस्टम फेल नहीं हुआ, आपका नेटवर्क इश्यू था, नेटवर्क फेल हुआ, लेकिन दूसरा जो नेटवर्क अवेलेबल है उससे ये आपका वर्क कर रहा है। तो एक फाइनल क्या है कि अगर कुछ भी फेल होता है तो उस सिस्टम में क्या होगा फाइनल जो भी है बैकअप या जो भी कि कुछ तो उसको रिप्लाई मिलना चाहिए, ठीक है, वो यहाँ पे सेवन रूल्स में ये है, ठीक है। अब इसको थोड़ा और क्लियर कर लेते हैं, एक मॉडल पहले कंसीडर करेंगे, ठीक है, नॉर्मन्स मॉडल, तो ठीक है, डोनाल्ड नॉर्मन इंटरेक्शन मॉडल कंसंट्रेट्स ऑन यूजर्स व्यू ऑफ द इंटरफेस, यूजर का क्या व्यू है, किस तरह से वो उसको इंटरेक्ट करता है, किस तरह से उसको वो अंडरस्टैंड करता है, तो यहाँ पे वो सेवन स्टेजेस हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मॉडल वैसे इजीली मिल दिख रहा है स्क्रीन पे, एनी इश्यू विथ प्रेजेंटेशन, कुछ है सबको दिख रहा है ना? ओके, ठीक है, तो यहाँ मॉडल दिख रहा है, ये सिंपल मॉडल है, गोल है आपका, ठीक है, देन इवोल्यूशन है, देन सिस्टम है और एग्जीक्यूशन है। तो ये जस्ट लाइक आपका जैसे आप सी प्रोग्रामिंग करते हो, सी प्लस प्लस करते हो, जावा प्रोग्रामिंग करते हो, और जो भी आप वर्क करते हो प्रोग्रामिंग से रिलेटेड, तो उसके लिए बेस्ट एग्जाम्पल है। आप गोल टारगेटेड एक प्रोग्राम क्रिएट करते हो, ठीक है, देन उसमें आप लॉजिक या जो भी क्लास आपका ऑब्जेक्ट है वो भी जो भी डिस्क्राइब करते हो, तो इवोल्यूशन हो गया, उसमें भी आप उसको क्या करते हो, तरह से टेस्टिंग टाइप भी करते हो कि अगर आपने प्रॉपर इनपुट दिया है तो वो परफॉर्म होना चाहिए, एक एक फैमिलियर आप क्या करते हो सिंपली आप एक रिव्यू कर लेते हो, ओके, देन आप सिस्टम्स को इनपुट देते हो, ठीक है। थर्ड वाला जो स्टेप है उसमें क्या है आपका सिस्टम इनपुट लेता है, ठीक है, देन लास्ट में जो भी इनपुट दिया है उसके बेस पे क्या है एग्जीक्यूट होता है, ओके। तो सेम यही चीजें क्या होती है आपकी, जैसे वर्ड प्रोसेसिंग हो गया, टेक्स्ट एडिटिंग हो गया, ठीक है, ऑनलाइन अगर आप कुछ सर्च कर रहे हो उस केस में भी यही चीज है, ठीक है। तो ये एक सिंपल क्या है मॉडल है जिसमें कि आपको कुछ ना कुछ गोल है, इवोल्यूशन होगा, देन सिस्टम होगा और एग्जीक्यूशन होगा, तो इन चार चीजों से इंटैक्ट होगा ही होगा यूजर, ठीक है। तो सेवन स्टेजेस क्या है, फर्स्ट है यूजर टू इस्टैब्लिश ए गोल, फर्स्ट गोल इस्टैब्लिश होना चाहिए, देन यूजर टू फॉर्मुलेट इंटेंशंस, ओके, इंटेंशन प्रॉपर होना चाहिए, देयर इज नो means goal oriented intention, okay, it should be a goal oriented intention, then next decides an on action on the interface, decision hona chahiye proper what is the interface for that action, then execute that action, then perceives system state, if executed then sometimes it shows error, sometimes it shows some warning, so ye perceive system states mein change ho sakta hai, then it sometimes it requires additional input, तो वो चीजें यहाँ पे possible हो सकती है, ठीक है। Then interpret system response, ठीक है, easily जो भी reply आ रहा है, feedback आ रहा है, output आ रहा है, तो easily response क्या है interpret होना चाहिए user को, it should be interpreted proper manner और proper format, you can say कि proper format में होगा तभी वो understandable होगा, ठीक है। और मोस्टली जो अभी हो रहा है उसमें न्यूमेरिकल जो है डाटा प्लस विजुलाइजेशन दोनों इसमें इम्पोर्टेंट है, ठीक है, एसीआई के केस में, ठीक है, तभी आपका एआई, ठीक है, रोबोटिक्स और वो इस वहाँ पे आपका एसीआई यूज में आएगा, ठीक है। देन नेक्स्ट है इवेल्युएट सिस्टम विथ रिस्पेक्ट टू गोल, जो आपने गोल टारगेट किया था, ठीक है,
और जो आपने आउटपुट जो रिसीव हुआ है, ठीक है, जो भी डाटा इंटरप्रेट हुआ है, ठीक है, तो वो इवेलुएट होना चाहिए कि जो मैच होना चाहिए, सर मैपिंग टाइप हो गया कि गोल है, देन उसका जो आउटपुट है वो प्रॉपरली इवेलुएट होके वो मैचिंग होनी चाहिए कि भाई ये जो रिक्वायर्ड गोल था, रिक्वायर्ड प्रोसेस था, वो कंप्लीट हुआ कि नहीं, ठीक है। तो एक एग्जांपल है यहाँ पे नॉर्मल्स मॉडल में, सेव माय स्केच, यानी अगर आप नोटपैड या उसमें जो क्या कहते हैं नोटपैड क्या आप पेंट, ठीक है, पेंट जो है सॉफ्टवेयर, वहाँ पे अगर आप कुछ वर्क करना चाहते हो या कुछ स्केच करना चाहते हो, और वर्ड प्रोसेसर में भी हो सकता है, टेक्स्ट एडिटर में भी यू कैन ड्रॉ, ठीक है, आप कोई पीपीटी बना रहे हो तो वहाँ पे भी हो सकता है। सो यहाँ पे गोल है स्टार्ट, ठीक है, तो फर्स्ट क्या है गोल यहाँ पे कि आई विल नाउ से मेंटल मॉडल, फर्स्ट क्या होगा मेंटल मॉडल होगा एक तरह से, ठीक है, कि आपका जो भी ओके सॉरी यहाँ पे इन्होंने यहाँ से राउंड लिया, ठीक है, गोल यहाँ पे ओके ओके ठीक है, गोल से स्टार्ट किया, तो गोल यहाँ पे कि आई विल नाउ सेव माय स्केच इन पेंट टू माय फोल्डर, ठीक है, तो इन्होंने एक फोल्डर क्रिएट किया है SCI डिजाइन 234, ये गोल है, ठीक है, फर्स्ट। तो यहाँ पे एक मेंटल मॉडल बनेगा यूजर के माइंड में, आई नीड टू सिलेक्ट सेव ऑप्शन इन द फाइल मेनू, यानी इन्होंने अगर कुछ स्केच बनाया है इस फाइल के अंदर, देन एक जो नेक्स्ट जो स्टेप होगी यूजर के माइंड में वो क्या होगा, उसको सेव करने के लिए, ठीक है, तो ये एक इंटेंशन भी हो गया, ओके, ये एक इंटेंशन है जो यूजर मेंटल मॉडल में क्रिएट होगा कि अगर कुछ बनाया है या कुछ आपने टेक्स्ट टाइप किया है, कुछ भी स्केच बनाया है, तो यू शुड बी सेव दैट फाइल फर्स्ट। अगर नहीं करते हैं तो सेम जैसे मैंने बताया इलेक्ट्रिसिटी इश्यू हो गया, सिस्टम इश्यू हो गया, तो वो फाइल आपकी क्या हो सकती है, करप्ट हो सकती है, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप क्या हो गया, आपका इंटेंशन हो गया, देन एक्शन में क्या आपका आ गया, एग्जीक्यूशन, यहाँ पे क्लिक ऑन लेबल सेव, सिंपली मेनू में जाते हो और सेव पे आप क्लिक करते हो, तो ये एक तरह का एक्शन परफॉर्म हो गया और एग्जीक्यूट हो गया। देन आपके पास क्या है, स्केच सेव्ड एज डॉक्यूमेंट इन फाइल, तो आपका स्केच सेव हो गया। देन अब परसेप्शंस क्या है, ऑब्जर्व प्रोग्रेस बार, अब नेक्स्ट आप देख रहे हो जो भी प्रोग्रेस आपको करनी है, जो भी स्केच है उस पर करना है, या जो भी जो सेविंग ऑप्शन है उस पर क्या शो कर रहा है, ठीक है। देन प्रोग्रेस बार कंप्लीट्स एंड मेनू डिसॉल्व्स, तो यहाँ पे जो भी सेविंग का ऑप्शन अगर परफॉर्म होने के बाद इंटरप्रिटेशन होगा कि वो प्रॉपर सेव हुआ या नहीं, ठीक है, या जिस फॉर्मेट में आपने सेव किया है वहाँ पे आपको वो प्रॉपर जो भी है मिल रहा है कि नहीं डाटा, ठीक है। देन अगेन मॉडल मेंटल मॉडल में क्या चेक होगा, चेक इन माई फोल्डर SCI 234 इफ डॉक्यूमेंट इज सेव इन फाइल, यानी आपने सेव का क्लिक किया बटन, उसके बाद आप उस फोल्डर में जाके देख रहे हो कि जहाँ पे सेव किया है, दो ऑप्शन हो सकते हैं, या तो सेव कर रहे हैं या सेवेज कर रहे हैं, तो आप मल्टीपल कॉपीज भी बना सकते हैं, ठीक है। तो ये कंप्लीट एक आपका क्या है बन जाएगा, सर्कल, जिसमें कि आपके जो भी मॉडल में है ये गोल इवोल्यूशन एंड सिस्टम और एग्जीक्यूशन ये परफॉर्म होंगे, ठीक है। इनका डायरेक्शन सेम क्या है, गोल टू एग्जीक्यूशन सिस्टम है, और अगेन फिर सिस्टम टू इवोल्यूशन, और लास्ट में आपका मेंटल मॉडल पे है कि आपका जो भी वर्क है वो परफॉर्म हुआ है कि नहीं हुआ, ठीक है। देन यहाँ पे एक और एग्जांपल है एन अप्रोक्सीमेट मॉडल के फॉर्मेट में, कि जो वहां पे हमने विजुलाइज किया है, ठीक है, तो यहाँ टेक्सुअल यहाँ पे इंफॉर्मेशन दिया है, तो गोल है पहले, ठीक है, तो इंटेंशन टू एक्ट है, सीक्वेंस ऑफ एक्शंस है, एक्शंस ऑफ एग्जीक्यूशन ऑफ एक्शन सिक्वेंस है, ठीक है, और वर्ल्ड जो भी है जिससे भी इंटरेक्ट कर रहे हैं तो वो है, ठीक है। देन अगेन परसीविंग द स्टेट ऑफ द वर्ल्ड क्या है, उसमें पर्टिकुलर स्टेट उसका, इंटरप्रेटिंग द परसेप्शंस जो भी जनरेट हुआ है प्रोसेस होने के बाद, तो उसका इंटरप्रिटेशन होना चाहिए। देन इवोल्यूशन ऑफ द इंटरप्रिटेशन, जो भी इंटरप्रिटेशन है उसका अगेन इवोल्यूट होगा कि जो गोल के साथ मैच होगा, ठीक है, जो आउटपुट आया है तो वो गोल के साथ क्या होगा, मैच होगा कि वो प्रॉपर है या नहीं, ठीक है। अगेन नॉर्मन अप्लाइज द मॉडल टू एक्सप्लेन व्हाई सम इंटरफेसेस कॉजेस प्रॉब्लम टू द यूजर, ठीक है, जो मोस्टली यूजर कंट्रोल्ड नहीं होते हैं, ठीक है, यूजर कंट्रोल्ड नहीं होते, वहां पे ही क्या है जो इंटरफेस प्रॉब्लम क्रिएट होती है, ठीक है, लेकिन जहाँ पे ऑलरेडी यूजर कंट्रोल्ड है तो वहां पे इंटरफेस प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होती, ठीक है, वो मोस्टली मतलब नहीं होती है। जैसे आपने अगर नया मोबाइल लिया है, ठीक है, और अगर जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम अलग है, डिफरेंट है, या कुछ और ऑप्शंस हैं उसमें जो कि नॉर्मल मोबाइल में होते हैं, उसकी जगह डिफरेंट जो ऑप्शंस हैं, देन देयर शुड बी सम इंटरफेस प्रॉब्लम्स, ठीक है। तो उसके लिए इन्होंने एक और यूज किया, ही यूजेस द टर्म गल्फ ऑफ एग्जीक्यूशन और एंड गल्फ ऑफ इवोल्यूशन,
ठीक है, तो फर्स्ट इसमें गल्फ ऑफ एग्जीक्यूशन रिप्रेजेंट द डिफरेंस बिटवीन यूजर्स फॉर्मुलेशन ऑफ द एक्शन टू रीच देयर गोल्स एंड एक्शंस अलाउड बाय द सिस्टम. ठीक है, तो यूजर फॉर्मुलेशन जो एक्शंस है, ठीक है, और आपके एक्शंस अलाउड बाय द सिस्टम, तो उन दोनों के बीच में जो डिफरेंस है वो क्या बताएगा, गल्फ ऑफ एग्जीक्यूशन. तो ये शो करेंगे कि कहाँ एक्चुअल में प्रॉब्लम है आपके यूजर इंटरफेस में. ठीक है, तो ये एक मैचिंग है कि यूजर्स फॉर्मुलेशन ऑफ एक्शंस इक्वल टू नॉट इक्वल टू एक्शंस अलाउड बाय द सिस्टम. अगर ये मैच हो जाता है या आपका ये जो है कंडीशन हो जाती है, तो आपको कुछ ना कुछ इंटरफेस में इश्यू रहेगा कि सिस्टम इंडिपेंडेंटली बिहेव कर रहा है और यूजर कुछ जो चाहता है, रिक्वायरमेंट है या जो एक्शन वो परफॉर्म करना चाहता है, वो यहाँ पे पॉसिबल नहीं हो रहा है. ठीक है, देन द गल्फ ऑफ इवोल्यूशन इज द डिफरेंस बिटवीन फिजिकल प्रेजेंटेशन ऑफ द सिस्टम स्टेट एंड द एक्सपेक्टेशन ऑफ द यूजर. यूजर क्या एक्सपेक्ट कर रहा था और एक्चुअल जो प्रेजेंटेशन हो रहा है, फिजिकल प्रेजेंटेशन सिस्टम स्टेट के थ्रू हो रहा है, उन दोनों में जो बीच में डिफरेंस है वो क्या हो जाएगा, गल्फ ऑफ इवोल्यूशन. और जो कि यूजफुल है नहीं, बिकॉज कि जो अगर आपको जो आउटपुट चाहिए वो रिसीव ही नहीं हो पा रहा है, तो उस केस में आपका जो सिस्टम है वो प्रॉपर रिजल्ट नहीं दे रहा है, तो यूजर उसको यूज ही नहीं करेगा. यानी मल्टीपल सॉफ्टवेयर अवेलेबल हैं, कुछ जो यूजर हैं जिस वो वर्क करना चाहते हैं या उनका जो मेथडोलॉजी है, तो किसी को कोई सूट करता है, किसी को कोई सूट करता है. लेकिन अगर मोस्टली अगर कोई प्रॉपर जो सॉफ्टवेयर जो प्रॉपर इंटरफेस प्रोवाइड नहीं कराता, तो मोस्टली यूजर उसको क्या कर सकते हैं, नेगलेक्ट या उसको रिजेक्ट कर सकते हैं. ठीक है, तो यहाँ पे मिसमैच और जो भी है आइडियल मैपिंग जो कि ऑलरेडी वी हैव डिस्कस, वो चीजें यहाँ पे रहेगी. ठीक है, वही चीज इन्होंने विजुलाइज करके जो यहाँ पे टेक्स्ट लिखा है इन्होंने, गल्फ ऑफ एग्जीक्यूशन और गल्फ ऑफ इवोल्यूशन, तो इन्होंने यहाँ मॉडल्स विजुलाइज किया है मॉडल्स के थ्रू. ठीक है, ये आपका गल्फ ऑफ एग्जीक्यूशन है यहाँ पे और गल्फ ऑफ इवोल्यूशन है. देन यहाँ पे एक मॉडल, ठीक है, तो अर्लियर जो मॉडल है उसमें इन्होंने कुछ और इम्प्रूवमेंट किया है. ठीक है, इन्होंने जो भी सेवन स्टडीज जो हमने ऑलरेडी डिस्कस की है इसके नॉर्मल्स के, ठीक है, उनको यहाँ पे एक और मॉडल में इन्होंने कन्वर्ट किया जो कि मॉडल ऑफ यूजर इंटरफेस है. ठीक है, और ये क्या है, टॉप डाउन क्लासिफिकेशन ऑफ इंटरफेस कंपोनेंट्स है. ठीक है, तो फर्स्ट जो है इसमें कंसेप्चुअल कंपोनेंट है कि जो कि टास्क लेवल और यू कैन से गोल लेवल, और देन सेमेंटिक लेवल्स मीन्स उसका इंटरप्रिटेशन क्या रहेगा, अगेन कम्युनिकेशन कंपोनेंट्स सिंटैक्टिक उसका जो एग्जैक्ट जो मीनिंग होगा वो क्या रहेगा, देन इंटरेक्शन लेवल इंटरेक्शन का फॉर्मेट या मेथड क्या रहेगा, देन फिजिकल कंपोनेंट्स में आपका स्पेशल लेआउट जो भी है किस तरह से आपका डिवाइस इंटरेक्ट करेगा, और डिवाइस लेवल पे की उसकी डिजाइनिंग. ठीक है, एक तरह से वो डिवाइस किस तरह से, जो अगर मोबाइल का जैसे अभी स्ट्रक्चर है, अर्लियर जो मोबाइल थे वो बड़े वाले हो उसमें मतलब बैटरी भी काफी बड़ी हो लगती थी, अगेन पहले बैटरी रिमूवेबल होती थी तो यूजर फ्रेंडली नहीं था वो, क्योंकि आपको बार बार उसको बैटरी को रिमूव करना पड़ रहा था. अब क्या हो रहा था कि आपको सिंपली क्या है, एक ही बैटरी हो गई और लाइफ टाइम वो बैटरी उसमें सिस्टम में रहेगी, तो एक यूजफुलनेस आ गया, सिस्टम को ओनली इंटरेक्ट करना है, सिस्टम को खोलना नहीं है. ठीक है, मोबाइल आपके इस तरह के हो गए कि अब अगर वो खराब होंगे वन टाइम होंगे तो वो कम्प्लीटली शट डाउन हो जाएंगे. ठीक है, लेकिन अगर वो आप अर्लियर जो सिस्टम थे उनमें क्या बैटरी का इशू होता था, बैटरी रिमूव हो जाती थी, अब यहाँ पे अगर बैटरी खराब हो गई तो पूरा सिस्टम खराब है, या फिर आपका कुछ स्क्रीन डैमेज हो गया, कुछ हो गया, ठीक है, सॉफ्टवेयर करप्ट हो गया, तब भी ये खराब है. तो इस तरह के अभी जो भी है आपकी डिजाइन अवेलेबल है मोबाइल के केस में. ठीक है, तो फर्स्ट हमारा क्या है, टास्क लेवल जो मॉडल के अकॉर्डिंग है. द टास्क लेवल इज टू एनालाइज द यूजर्स नीड एंड टू स्ट्रक्चर द टास्क डोमेन. ठीक है, एनी इश्यू, कोई इशू नहीं, अभी अभी 10 मिनट्स में हम कंप्लीट कर देंगे क्लास को, और लंबा नहीं खींचेंगे. ठीक है, ये लास्ट हमारे पॉइंट है. ठीक है, तो हम इसको कंप्लीट कर देंगे. तो फर्स्ट क्या है, टास्क लेवल इज टू एनालाइज द यूजर्स नीड एंड टू स्ट्रक्चर द टास्क डोमेन इन सच ए वे दैट ए कंप्यूटर सिस्टम कैन प्ले ए पार्ट इन इट. ठीक है, एंड द टास्क लेवल डिस्क्राइब द स्ट्रक्चर ऑफ द टास्क विच कैन बी डेलीगेटेड टू द कंप्यूटर सिस्टम. तो गोल या यूजर की नीड्स जो है, स्ट्रक्चर वो क्या है, कंप्यूटर सिस्टम या जो भी सिस्टम वो यूज करना चाह रहा है उसके डिपेंडेंट होने की, यानी एक कंप्यूटर सिस्टम उसमें इन्वॉल्व होगा. यूजर उसको क्या इमेजिन करेगा कि वो सिस्टम उसके साथ इंटरेक्ट कर रहा है प्रॉपरली, तो टास्क लेवल या गोल उस तरह से डिसाइड होगी. ठीक है, देन उसको स्ट्रक्चर भी करना है कि जो भी है कंप्यूटर सिस्टम उसके साथ प्रॉपर स्ट्रक्चर होना चाहिए, तभी वो उस टास्क को परफॉर्म या वो एक्शन को परफॉर्म कर पाएगा.
देन सेमेंटिक लेवल डिस्क्राइब द सेट ऑफ ऑब्जेक्ट्स, आपके उसमें ऑब्जेक्ट भी डिसाइड होंगे, सेट्स बनेंगे, ठीक है, देन एट्रीब्यूट्स जो भी उसकी प्रॉपर्टी या जो भी एट्रीब्यूट्स है वो किस तरह से डिफाइन हो रहा है या वो डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है, देन ऑपरेशंस होंगे, ठीक है, वो डिफाइन होंगे, द सिस्टम एंड यू कैन कम्युनिकेट, सिस्टम और यूजर कैसे कम्युनिकेट करेंगे, कौन सा कम्युनिकेशन जो वे होगा, ठीक है, कीबोर्ड होगा, टच स्क्रीन होगा या वॉइस रिलेटेड होगा, ठीक है, देन सेमेंटिक्स इज अबाउट हाउ द यूजर इंटरप्रिट इट एंड मेक्स मीनिंग आउट ऑफ द सिस्टम, यूजर उसको किस तरह से इंटरप्रिट कर रहा है, जो सिस्टम रिक्वायरमेंट है तो यूजर के अकॉर्डिंग इनपुट दे रहा है या नहीं दे रहा है, और जो भी वो आउटपुट ले रहा है तो उस मीनिंगफुल होना चाहिए, ठीक है, अंडरस्टैंडेबल होना चाहिए. देन सिंटैक्टिक लेवल डिस्क्राइब विच कंसेप्चुअल एंटिटीज एंड ऑपरेशंस मे बी रिफर टू इन ए पर्टिकुलर कमांड कॉन्टेक्स्ट और सिस्टम स्टेट. एक क्लियर व्यू कंप्लीट कौन बताएगा, सिंटैक्टिक लेवल बताएगा, ठीक है, तो कंसेप्चुअल एंटिटीज है, ऑपरेशंस है, वो पर्टिकुलर जो कमांड या स्टेट उसको रिफ्लेक्ट करेगी, यानी जो पहले किया सेमेंटिक लेवल्स में वो क्या हो गया, एक कम्युनिकेशन और इंटरफेस हो गया, ठीक है, फॉर मीनिंगफुल और इंटरप्रिटेशन लेवल के लिए, बट यहाँ पे सिंटैक्टिक लेवल में जो कोई टास्क हुआ है उसका पूरा कंसेप्चुअल मॉडल या जो भी ऑपरेशन है वो डिटेल में होना चाहिए, ठीक है. देन इंटरेक्शन लेवल क्या होगा, डिस्क्राइब द ट्रांसलेशन ऑफ कमांड्स एंड ऑब्जेक्ट इनटू एसोसिएटेड फिजिकल एक्शंस, ठीक है, ये शो करेगा, डिस्क्राइब करेगा of commands and object into associated physical actions. Next physical जो भी action है, physical means कि software क्या, जो system क्या कर रहा है और software क्या कर रहा है, and the structure of the interaction. उसका जो भी structure है, यानी एक जैसे simple आपका programming ही आप तो उसको compile कर रहा है, ठीक है, then वो जो भी error अगर generate करेगा, कोई program में error नहीं, एग्जीक्यूशन का, ठीक है, प्रोग्राम को रन कराने का, सेम यहाँ पे भी इंटरेक्शन लेवल का हो गया, माउस हो गया, जैसे कर रहे हैं, ठीक है, अब उसमें आपका जो कमांड है या जो भी आपका जो माउस पे कंट्रोल है वो प्रॉपर होगा तभी वो इंटरेक्शन प्रॉपर हो पाएगा,